दोस्तों, इस मशीन के बकेट की जगह आपको एक बड़ा सा बुर्श नजर आ रहा है। उर्दू में इसे आमतौर पर बुर्श अटैचमेंट या सफाई वाला बुर्श कहा जाता है। ये बुर्श सड़कों, तामीराती जगहों या खुली जगहों की सफाई के लिए इस्तेमाल होता है। दोस्तों, हम ऐसी ही नई नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। अगर आपको ऐसी वीडियोस पसंद हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे।